आज का दिन शुरुआत होता है भाई। आज ज़्यादा मौसम खराब भी कोने तो अभी आ जा हाँ अपनी भैंसा नुआने खातर भाई प्लाट के अंदर। प्लाट में अगर देखूँ तो भाई इधर तो डोगेज भाई अपना पानी पी रहे हैं। डोगेज भाई तो चलो ठीक है, पर इस मंकी भाई ने भाई हमारा खून पी लिया। यो देख लियो फेरा लिया आज ना बेरा के तो खाई जा यो के कम करी जा ना बेरा भाई इसका। फिर आप अपनी नुआ के भैंसा देखूँ तो यो स्कूटी लेना कर फड़ा रहा इसकी शकल देख लियो। भाई ये लग रही है बालक अपनी छुट्टियां ने पूरा एंजॉय करने खातर भाई इस पे पेड़ पे लेसुए तो लेसुए थोड़ा है बाद में आप आ जाओ भाई सीसी सेंटर पे अपना फार्म भरने खातर। फार्म तो ना भरू भाई मैं बाहर का फोटो कॉपी काटने लग रहे बैठे बैठे आप आ जाओ। फिर मां नीच इंसान धर अपने पतासे खाने खातर है। नीच इंसान है भाई ये बहुत ज्यादा नीच इंसान से लियो तो भाई आप लोग भी खा लो पतासे खाओ भाई। आप तो क्यों कर खाओ मैं तो खाऊंगा फिर चल पड़ू मैं वापस तक घर का नहीं करते लोग कहीं पे एंड वीडियो पसंद आए तो करे लाइक चैनल पर करो सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट लोग तब तक के लिए टाटा।